कई लोग कह रहे थे इसको जमा कराना है, कई कह रहे थे नहीं जमा कराना है. एंड इन द रिसेंट टाइम्स वी हैव फेस कि नंबर ऑफ एसएससीज आर गेटिंग नोटिसेस फ्रॉम द डिपार्टमेंट जो जीएसटी रजिस्टर्ड थे कि सर मैम आपने अपना रजिस्टर नहीं कराया, एंड इस पर काफ़ी हाई पेनल्टीज और इंटरेस्ट और काफ़ी डिपार्टमेंट स्ट्रिक्ट नोटिसेज आए हैं जिसमें सारे ही बड़े वरेड थे एंड बड़ी क्लैरिफिकेशन चाह रहे थे. तो इस रिगार्डिंग आज हमने ये सारा सेमिनार प्लान किया. हमारी चेयरपर्सन इन्होंने उनके काफ़ी सारे जब मेंबर्स की रिक्वेस्टें आई तो इन्होंने फिर जाके एक्साइज टैक्सेशन डिपार्टमेंट से भी रिक्वेस्ट करी कि कुछ क्लैरिटी है और कुछ इस पर एक सेमिनार रखा जाए. एंड फॉर दैट वी स्पेशली रिक्वेस्टेड सीए आंचल कपूर जी फ्रॉम अमृतसर टू प्लीज मेक अ प्रेजेंटेशन रेडी एंड इन्फॉर्म द मेंबर्स एंड डिस्कस विद द मेंबर्स द एक्चुअल लॉ. Before I start the seminar, I would like to highlight all the members of the branch. For this, firstly, I welcome our chairperson of the branch, C.S. Sonia. Welcome, ma'am, to the seminar. Our vice chairperson, C.S. Shashi Bhushan ji. Our immediate past chairman, C.A. Bhushan. Our executive team. मैंने कर दिया. I did mute to all. हाँ जी, सॉरी मेरा भी म्यूट हो गया था. सो आई वेलकम यू ऑल टू दिस सेमिनार. बिफोर वी स्टार्ट विद द सेमिनार आई रिक्वेस्ट आवर चेयरपर्सन ऑफ द ब्रांच सीए सोनिया अरोड़ा जी प्लीज से फ्यू. Thank you, Gurleen. A very good evening to all. And as you all know, this is a hot topic right now. So the name that pop up in our mind is none other than Aanchal ji for this. So that's why we have called her. And it's really a privilege being a woman to honor a woman. And now, firstly, I will let you know that from the department point of view, we have met the DTC also, as Gurleen has said. So the main apprehension is ki ye to deposit karana hi nahi tha. That's why from 2 years we are looking that ki that will be abolished and that tax should not be levied. So the department have a very clear view ki you have to deposit that. To kaise karana hai, kya karna hai, uske liye to aaj webinar hi arrange kiya gaya hai. But my foremost request to all ki jitne aapke clients ke notices aa rahe hain and even it's a request from the department side also ki please guide them properly. You should deposit the tax amount for the penalty and the interest amount. We are taking asking them or given a humble request to come up with some amnesty scheme. But for the tax amount, it's my humble request to all. Please pursue all your clients to deposit it for the 3 years. And now, Aanchal ji, CSE didn't need any introduction. She is right now a gem. But I request. CA Piyush Bansal sir, immediate past chairman, to please formally introduce Aanchal ma'am. Piyush sir, are you there? Thank you Sonia ma'am for the welcome speech. I would also like to highlight the past chairmen who have joined the webinar, C. Ashwini Jindal ji, C. A. Manmohan Puri ji, C. A. Salil Gupta ji, we welcome you all. Also, some of our bar members have joined, as I can see. Advocate Ashok ji ne kafi pehle ka join kiya hua, so welcome to this webinar. We all professionals are here just to have a clarity and have a conceptual discussion on the topic. So, before we start with the seminar, I request CA Shashi Bhushan ji to please give a brief introduction about CA Aanchal Kapoor ji. Thank you, Gurleen. Good afternoon, everyone. CA Aanchal Kapoor is a practicing chartered accountant from Amritsar, and we are very well aware of her all the speeches because she is a regular faculty in our Jalandhar branch. She is always very intelligent student and. Currently, she is practicing, especially in GST, and she has given so many lectures, and even last year, so many online lectures. So we benefited from all of these,
So we are thankful to her for accepting our request to guide us on PSDT. So now I, on the behalf of all the members, request C. Anchal Kapoorji to kindly start this webinar. May I? Yes, ma'am, please. Okay. Thank you so much. And thank you, Shashiji, for the welcome note, for the introduction. And first of all, I congratulate Sonia, ma'am, the chairperson of the branch, because it's my first webinar with her after she has become a chairperson. And congratulations to Jalandhar branch also for having the first women chairperson. So that's indeed a matter of pleasure when we see the women coming up. Although according to me in the work, the gender matters the least, right? It's all about capabilities. If we place the gender at the back door, back step, and bring forward the capabilities, that is the best part, right? So anyhow, having the first chairperson, I congratulate Jalandhar branch as well as Sonia, ma'am. Ma'am, being a female, I started the webinar with a female. That's my first webinar. Wow, that's great. And thank you for making me the part of it. Jalandhar branch has always been my favorite. The level of hospitality, Jindal sir, the branch that gives, maybe Gurleenji. I still remember the lunch I had with you, Gurleenji. So it's great to be there. Right. So friends, are we all ready for PSDT? Aaj GST nahi hai, aaj PSDT hai. But condition same hai. I am not going to interact with this box. I am going to interact with all of you, and I am opening the chat box to see, are we all ready to go for it? Now I want thumbs up. Jitna thumbs up aayenge, utne zyada point discuss honge. Jitne kam thumbs up honge, waise to the Jalandhar branch itself has so many learned members. I heard Shashi sir also, and talked to Sonia ma'am also. Great. Oh wow, we all are ready. I can see so many thumbs up. Bhavna, Bhanu, Narendra ji, Chandar Arora ji, Gurleen ji, Sunil ji, great to see all of you. Right, so before I open the PPT, first of all, I would like to mention, I know you all are very learned in PSDT, but still I will be starting from the scratch. How we have to proceed, what is the law? क्यों? क्योंकि जब हम representation दे रहे हैं, हम पे penalty ना लगाई जाए, इस चीज़ को consider किया जाए, तो we must law the basics of the law. Only then we can go for all these points, right? First. Second, all your queries, I will try to cover up in the form of PPT, as well as I have made FAQs also with some practical examples. But still, if any queries left, then we are there to help you out, right? So now with this, I just share my screen. Yeah. Now I think so, it is visible to all, right? Let me open the chat box again. Right, so I can see so many thumbs up. Right, friends, PSDT koi bada heavy topic nahi hai. So we take it light, we all are ready to go for it. Friends, PSDT, it was an act which is dated 2018. This act got its assent on 16-4-2018. Why the date is important? And it was notified on 19-4. So iska impact kaha hai? Pehle 19 days of 2018. Hum mein se aise bahut sare log hain. Sir, abhi PSDT mein sirf around 25,000 registrations hui. Whereas the government is expecting the numbers in huge lakhs, double digit of lakhs, around 10 to 11 lakhs. But 25,000 registration hui hai, many of us abhi tak humne register hi nahi karaya hai. To jab humne register nahi karaya, to hum sab pehle saal ka tax bhi pay karne ja rahe hain. To jab hum pehle saal ka tax pay karenge, to hume first 19 days ka tax pay nahi karna hai. To agar main seedhi baat karu, 200 rupees per day ka tax hai. To 200 per day ke per month ke hisab se, jo first month ka, jo first year ka jo tax banta hai, that is 2280 rupees. Kyunki first 19 days ka tax aapke upar levy nahi hoga. Aur sir, jab tak machinery provision, jo point mein abhi highlight kar rahi hu na, I will discuss the case laws also with respect to that. And that is very, very important point when the department says that they can levy penalty or cannot. सर कई चीजें ऐसी थी एक्ट में जिस चीज का मशीनरी प्रोविजन नहीं होता उस एक्ट के होने का कोई मतलब नहीं है. इफ
अगर आपको मैंने विंडो ही प्रोवाइड नहीं की, हाउ आई कैन से यू गेट रजिस्टर्ड? अगर मैंने डेट से प्रिस्क्राइब नहीं की, विच आई एम नाउ डूइंग इट, हाउ यू एक्सपेक्ट अ पर्सन भी आप डिपॉजिट करवा दीजिए, आप डिडक्ट करके रख लीजिए, राइट? सो न्यूमरस लैग्स वर देयर ऑन द पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट ऑल्सो जब लॉ ये ड्राफ्ट किया गया. नाउ अगर मैं बात करूं, इसके सबसे पहले रूल्स आए थे 14/9/2018 से, नोटिफाई हुए 20/9 को. तब ऑफिशियल साइट तो punjab.gov.in थी, लेकिन रजिस्ट्रेशन साइट psdt.punjab.gov.in दी गई. तब हम साइबर ट्रेजरी पोर्टल पे चलान पे कर रहे थे, लेकिन लेटर ऑन रजिस्ट्रेशन साइट को लिंक, डोंट वरी, सारे स्क्रीनशॉट्स इसमें हैं, एक एक पॉइंट को लेकर है जो हम डिस्कस करेंगे. So, इस साइट को लिंक कर दिया गया इन्वेस्ट पंजाब के साथ. तो फ्रेंड्स, हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले लॉगिन जो करने की कोशिश करेंगे वो हम ओपन psdt.punjab.gov.in ही करेंगे. जैसे हम रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे, इट विल टेक अस टू इन्वेस्ट पंजाब साइट. वहां से जो यूजर आईडी पासवर्ड जनरेट होगा वो हम इस साइट पर यूज कर सकते हैं. And for a change, PSTT help desk is now quite operative and they are ready to listen to your queries, or they are accepting it. We can also interact with the department also agar hame PSDT act mein koi issues aa rahe hai. Kyun? Why I am highlighting this point? Kyunki kai logo ko kai issues aa rahe hai, jaise registration ek tarah se ho gayi hai, as a proprietor ho gayi hai, jabki as an employer karani thi. So this help desk, like a helpline, GST helpline plus a letter to the department manually can solve your purpose, right? तो ये तो थोड़ा सा इसका framework की बात थी. अब power कहाँ से लेता है? सबसे पहले constitution से. So article 276 से constitution से power लेकर, और sir उसमें prescribed है कि आप 2500 से ज्यादा का प्रोफेशनल दिस प्रोफेशनल टैक्स नहीं लगा सकते हैं. और जो लाइन आपको बार बार पीएसडीटी में मिलेगी, इट्स अ टैक्स ऑन कॉलिंग्स एंड ऑल, इन ऑल दैट केसेस द मैक्सिमम अमाउंट द पावर इज टेकन फ्रॉम 276 आर्टिकल, और उसी के अकॉर्डिंग ये लग रही है. मैम ये जो कैन यू प्लीज रिमूव द वेटिंग रूम, इट अगेन एंड अगेन ब्लिंक्स एंड डिस्ट्रैक्ट्स मी अ बिट if possible, right? So friends, article 276 में maximum 2500 का power है. अब अगर बात करें हमें इसके लिए देखना क्या क्या है, act जिसमें 24 sections है और एक schedule है, ये applicable. चलिए let me ask you a few questions. Friends, अगर मैं आपसे पूछूं, is this act applicable to Chandigarh? Yes or no? Yes or no लिखने, कुछ नहीं करना ज्यादा. Is this act applicable to Chandigarh? Okay, Chandar ji saying no, it's not applicable. Controlled through Chandigarh. Sonia ma'am is saying controlled through Chandigarh. Raja ji saying no. Friends, Sonia ma'am ke saath I will go. This act is applicable only in the state of Punjab. But if any government department, state government department is controlled from Chandigarh, that department will be covered. Can you name any department which is controlled from Chandigarh? State planning department. So abhi hum dekhenge. So they will get covered. Jo government ke offices hai, jo Chandigarh mein hai, agar wo Chandigarh mein bhi chahe located hai, but still they will be covered by PSDT. Otherwise, a normal person who is working in Chandigarh will not be covered. राइट अब मैं एक्ट की बात कर रहे थे. स्टेट ऑफ पंजाब में एप्लीकेबल है, 19/4/18 से एप्लीकेबल है. एंट्री नंबर, इट्स अ स्टेट सब्जेक्ट, एंट्री नंबर 60 से पावर लेता है. इसके अलावा इसमें रूल्स हैं और रूल्स लेटेस्टली अमेंड हुए हैं. इसके ऊपर एक क्लेरिफिकेशन आई है, इसका मतलब एक्ट पढ़ना है, रूल्स पढ़ने हैं, और एक क्लेरिफिकेशन है 17/7/2020 डेटेड की. अलोंग विद इट रूल्स हैव बीन अमेंडेड जस्ट इन 2020-21. जो हम बार बार कहते थे ना, एक्ट में डेट नहीं है टैक्स पेमेंट की, नहीं बताया गया, सर वो अमेंडेड रूल्स में प्रोवाइड कर दी गई है. नाउ इफ आई टॉक अबाउट द चंडीगढ़, सो दोज डिपार्टमेंट्स ऑफ द गवर्नमेंट दैट आर कंट्रोल्ड फ्रॉम चंडीगढ़ आर पार्ट ऑफ इट. फॉर एग्जाम्पल पंजाब स्टेट प्लानिंग बोर्ड. सो पंजाब स्टेट प्लानिंग बोर्ड इसमें कवर.
Now, if I move ahead, just a minute. Yeah. अब ये एक्ट लगना किस पे है फ्रेंड्स, सबसे ज्यादा यही प्रॉब्लम आ रही है कि एक्ट लगना किस पे है। क्या आज भी सुबह आई रिसीव द कॉल एंड समबडी आस्क्ड मी कि एक पर्सन खुद भी रजिस्टर होगा और अपने इंप्लॉइज का भी कराएगा, तो माय आंसर टू इट इज यस। एंड व्हाट इज द बेस, द बेस इस पे मैं बाद में आती हूँ, द बेस बिहाइंड इट इज सेक्शन 4 विच इज द चार्जिंग सेक्शन। It starts with the word every person, and person has been defined as who is engaged in the state of Punjab being sole proprietor, partnership firm, HUF, company, whatsoever. अब अगर मैं firm की बात करूं, firm तुम्हें अपना tax भी deposit कराना है, plus तुम्हें अपने employees का भी कराना है, partners are not the employees. अगर मैं बात करूं HUF की, HUF को अपना भी कराना है एंड इंप्लॉइज का भी कराना है। लाइकवाइज सोल प्रोप्राइटर को अपना भी कराना है और अपने इंप्लॉइज का भी कराना है। सो व्हेन आई टॉक अबाउट दिस वर्ड एंगेज्ड इन स्टेट ऑफ पंजाब इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। नाउ लेट मी डिस्कस विद यू, इफ आई आस्क यू, चलिए लेट सपोज किसी का सन और डॉटर They are working, उनका पैन पंजाब का है, राइट? अब हम मनदीप जी की बात कर लेते हैं। मनदीप जी का जो let's suppose जो भी चाइल्ड है उसका पैन पंजाब का है, but he is working in गुड़गांव। Now tell me whether PSDT will be applicable or not? Will PSDT be applicable or not? Not perfect। नरेंद्र जी ने कहा नहीं एप्लीकेबल होगा। Second option, HDFC Bank, you all are right. Amit ji, you are right. Bhanu ji, you are right. It will not be applicable. PAN कहाँ का है? ये matter नहीं करता है, right? काम कहाँ कर रहे हैं? That matters. Second, एक person, let's suppose HDFC Bank employee, HDFC Bank का employee पंजाब में work करता है, तो मुझे बताइए salary मुंबई office से आती है? सैलरी मुंबई ऑफिस से आती है। मुझे बताइए पीएसडीटी लगेगा कि नहीं लगेगा? लगेगा, यस, बिकॉज द पर्सन इज ऑपरेशनल इन पंजाब, हेड ऑफिस जहां मर्जी सिचुएटेड। थर्ड केस स्टडी, थर्ड, व्हाट अबाउट द पर्सन हु हैज टेम्पररीली कम हियर फॉर अ पीरियड ऑफ 3 months, फॉर अ पीरियड ऑफ 3 months, और आई से ही इज हैविंग वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट इन पंजाब, वेदर इट विल बी एप्लीकेबल? Whether it will be applicable? Rituji is saying yes, it is applicable. Any other? Okay, Mr. Chadda is also saying yes. Sushil ji keh rahe hain, haan ji applicable hai ji. Yes, it is applicable on works contract also. Salil ji, aapne likha monthly basis pe. Main usme bhi travel karaungi aapko ki kitne period ke liye applicable hoga. Yes, works contract is also covered. Hire purchasing is also covered. Restaurant catering services are also covered. So, chahe aap bole ki main goods mein deal kar raha hoon ya main kisi tarah ki services mein deal kar raha hoon, अगर आपके पास इनकम है किससे, प्रोफेशन से, ट्रेड से, प्रोफेशन से, ट्रेड से, कॉलिंग एंड एम्प्लॉयमेंट। सर व्हाट इज कॉलिंग? कॉलिंग इज लाइक ऑन कॉल, ऑन कॉल जॉब्स जो होते हैं। और ये जो एंटायर वर्डिंग है ये कॉन्स्टिट्यूशन से उठाई गई है, टैक्स ऑन प्रोफेशन, ट्रेड, कॉलिंग एंड एम्प्लॉयमेंट, राइट? सो हर तरह का पर्सन कवर्ड है, कंपनी खुद भी, अंटिल और अनलेस गवर्नमेंट गिव्स अ क्लेरिफिकेशन कि दे आर नॉट टू बी इंक्लूडेड, इट इज अ टैक्स ऑन इंडिविजुअल, ओनली देन दे विल बी एक्सक्लूडेड, अदरवाइज दे विल बी इंक्लूडेड। वन थिंग। सेकंड, अगर किसी पर्सन की इन हेड्स में से किसी हेड में भी इनकम है, दे विल गेट कवर्ड फॉर पीएसडीटी पेमेंट, चाहे पीजीबीपी इनकम हो चाहे अदर इनकम हो। 200 रुपीस पर डे ही करनी है एज पर द स्केड्यूल। नाउ लेट मी आस्क यू अ क्वेश्चन, ध्यान से पर्सन की डेफिनेशन पढ़ना, टू क्लॉज जे में, ठीक है जी? टू क्लॉज जे में ध्यान से डेफिनेशन पढ़िएगा, क्या सोसाइटी कवर होगी? माय क्वेश्चन टू ऑल ऑफ यू, क्या सोसाइटी कवर होगी, यस और नो? मनमोहन जी सेइंग यस, आकृति जी सेइंग यस, ओके नरेंद्र जी आई गॉट द आंसर। दोज हु आर सेइंग यस, माय डियर फ्रेंड्स, आप अपनी जरा रिटर्न उठा के देखिएगा,
आप उसमें पीजीबीपी हेड में इनकम नहीं डालते हैं, राइट? सो मंदीप जी, यस, सोसाइटी इज जनरली नॉट कंसिडर्ड इन द बिजनेस, बट अगर वो अपनी बिजनेस इनकम दिखाएगी तो आएगी. अगर वो अपनी इनकम, जनरली जितने स्कूल्स हैं उनमें हम बिजनेस इनकम कम शो करते हैं, अंटिल और अनलेस आप उसमें ट्रेडिंग शो कर रहे हैं, एंड दैट इज इंसिडेंटल एंड ऑल. बट अदरवाइज अगर उसकी सिर्फ अदर सोर्सेस की इनकम होगी तो सोसाइटी और उसके एम्प्लॉइज कवर्ड नहीं होंगे, राइट? सो दिस वॉज एन इम्पॉर्टेंट पॉइंट रिगार्डिंग सोसाइटी. यू हैव टू चेक द ट्विन कंडीशन, वो पर्सन में भी कवर्ड हो, प्लस अदर देन दैट उसकी इनकम भी इन्हीं हेड्स में से होनी चाहिए. नाउ मूविंग अहेड, सर बहुत दुविधा थी, टोटल इनकम लेनी है कि बिना डिडक्शन के और विद डिडक्शन, क्योंकि वर्ड यूज था टैक्सेबल इनकम. क्लेरिफाई कर दिया, बहुत बार पूछा था हमने, नाउ दे क्लेरिफाइड कि भाई हां जी इसका मतलब टोटल इनकम ही है डिडक्शंस देने के बाद. बट एग्जेम्पशन लिमिट कितनी है? सर एग्जेम्पशन लिमिट 5 लाख नहीं है, दैट इज रिबेट, जिसकी वजह से हम कहते हैं कि 5 लाख तक टैक्स नहीं बनता. एग्जेम्पशन लिमिट फॉर अ नॉर्मल पर्सन इज 2,50,000 ओनली. So, 2,50,000 तक अगर आप है, आफ्टर डिडक्शंस टोटल इनकम अदर देन पीएसडीटी, पीएसडीटी को आपने देखना ना, लगेगा कि नहीं लगेगा, तो पीएसडीटी को छोड़कर बाकी सारी इतनी चैप्टर 6A की डिडक्शंस देने के बाद अगर आप एग्जेम्पशन लिमिट से एक्सीड करते हैं देन उसके ऊपर नहीं लगेगा, राइट? नाउ इफ आई मूव अहेड, कुणाल जी पूछ रहे हैं व्हाट अबाउट द सोसाइटी. सर सोसाइटी एज एन एम्प्लॉयर कवर्ड है. व्हाट आई डिस्कस द स्टेटस ऑफ सोसाइटी इटसेल्फ, राइट कुणाल जी? आई होप यू गॉट द आंसर. नाउ व्हाट अबाउट द पीएसडीटी का जो डिडक्शंस हमें सारी मिलेंगी अदर देन पीएसडीटी, इसका मतलब हो सकता है कोई पर्सन इनकम टैक्स पे नहीं करता, कोई पर्सन इनकम टैक्स पे नहीं करता, 100% साहिल जी LLP विल बी कवर्ड, LLP विल बी कवर्ड, इट हैज नो सेपरेट स्टेटस एज टू मींस अ कॉर्पोरेट स्टेटस, इट विल बी कवर्ड, राइट? अंटिल और अनलेस अगर हम बाकी कॉर्पोरेट्स कवर कर रहे हैं तो दैट विल बी कवर्ड. नाउ इफ आई कम बाय द वर्ड्स, इफ आई कम बाय द वर्ड्स दैट पीएसडीटी में व्हाट इट सेज दैट इफ इट द इनकम टोटल, हो सकता है उस पर्सन की इनकम 4 लाख हो, he might not be paying income tax, but yes, he has to discharge PSDT. Because वहां तो rebate मिलनी है tax की, but यहां पे आपको tax pay करना पड़ेगा. Now, moving ahead, sir, दो status है इसमें. दो status, जैसे अभी कुणाल जी ने कहा कि society and society as an employer, two status. Person himself and person as an employer. दो स्टेटस है. सो एज एन एम्प्लॉयर इफ यू आर रिस्पॉन्सिबल देन यू गेट अ सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन एंड यू हैव टू मेक द एप्लीकेशन इन पीएसडीटी 1 फॉर्म. बट इफ यू आर अदर देन सेल्फ एम्प्लॉयड, यानी कंपनी खुद का और अदरवाइज, तो देन इट विल इंडिविजुअल खुद का. इफ आई एम अ सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन आई विल गेट सर्टिफिकेट ऑफ एनरोलमेंट. Certificate of enrollment, right? Now, in this case, sir, employees वही covered करने हैं जो किसी employer के पास 180 days से ज्यादा work कर रहे हैं. अभी मैं बताऊंगी कौन कौन से covered नहीं है. So, जो 180 days से ज्यादा work करेंगे on regular basis, not on wage basis, that will be covered. 200 rupees deduct करने हैं. Now, let me ask you, इसमें payment कैसे है friends? इसको जरा हाइड करते हैं. चलिए बताइए इसमें पेमेंट कैसे है. अच्छा डिडक्शन कैसे है पहले ये बताओ. हाउ इज द डिडक्शन, हाउ इज द डिडक्शन, ईयरली मंथली क्वार्टरली, हाउ कम इज द डिडक्शन? ओके मंदीप जी सेइंग मंथली, अमित जी सेइंग मंथली, सब मंथली कह रहे हैं, राइट? रूल सेट क्वार्टरली, रूल सेट क्वार्टरली, दोज हैव बीन अमेंडेड, नाउ अमेंडेड. सो मैम ने राइटली पॉइंट आउट किया कि भाई रूल्स पहले क्वार्टरली बोलते थे बट रूल्स अब अमेंड हो गए हैं मंथली. अच्छा कोई और आंसर देना चाहता है? चलो डिडक्शन मंथली है, पेमेंट कैसे, हाउ इज द पेमेंट? आई एम टॉकिंग अबाउट द पेमेंट, प्लीज रिमेंबर एनीबडी हु कैन गिव द करेक्ट आंसर. फ्रेंड्स द पेमेंट इज मंथली ओनली, नो क्वार्टरली. अमित जी हट गया है क्वार्टरली. ओके भावना जी सेइंग ईयरली. My dear friends, the correct answer is for the employer, it is monthly.
But for other than employer category, this is annually. This is annually. And this is what the point I want. For example, me as a chartered accountant, I am having income above 2,50,000. I am not employed anywhere. Mujhe agar apna tax pay karna hai, then my RC is my deemed demand. जैसे ही मैं एनरोल होंगी उसके बिगिनिंग ऑफ द ईयर पे ही मुझे सारे साल का टैक्स जमा कराना है. आई होप यू ऑल गॉट द पॉइंट. सो दोज़ हू हैव आंसर्ड एट द एंड ऑफ द नेक्स्ट मंथ क्वार्टरली एटसेट्रा, नो. फॉर एम्प्लॉयर, एम्प्लॉयर आपको हर महीने डिडक्ट करना है, हर महीने जमा कराना है. अमित जी, लॉ रिवाइज हो गया है. अमेंडमेंट जो मैंने अभी डेट बताई थी 2020-21 फरवरी में, दे हैव क्लेरिफाइड द पॉइंट, करेक्शन कर दिया है, अब मंथली ही है. बट एक्ट में सर क्लियर कट लिखा है कि जो पेमेंट ऑफ टैक्स बाय अ पर्सन हु इज एनरोलिंग हैज टू बी मेड ऑन एनुअल बेसिस, राइट? सो इट इज पेमेंट ऑन एनुअल बेसिस. हियर इट इज पेमेंट ऑन मंथली बेसिस. एनुअल एट द ईयर एंड नहीं है, एडवांस पेमेंट है. सो आप देखेंगे जो भी अभी मैं आपको चलान भी शो करूंगी, सो यू विल सी कि उसमें इकट्ठी पेमेंट जाती है. आई होप यू ऑल हैव गॉट द आंसर नाउ, राइट? चलिए, नाउ मूविंग अहेड. पीएस पीडीएसटी लिखा है, चलो कोई बात नहीं. पीएसडीटी इज नॉट एप्लीकेबल किस पे? एग्रीकल्चरिस्ट पे और उसके फैमिली मेंबर पे, या जो कैजुअल, अभी हमने कहा था ना रेगुलर बेसिस वाला 180 डेज से ज्यादा वाला कवर्ड है, ये पर्सन कवर्ड नहीं है. जो बिलो द एग्जेम्पशन लिमिट 2.5 लाख से नीचे है वो कवर्ड नहीं है. देन इन दैट केस सीनियर, या अ बिग बिग क्वेश्चन मार्क. What about the senior citizens? And a point on agriculturist also. Let me start. Sir, agriculturist wahi covered hai jiska selling and growing and selling of the produce in Punjab hai. Right? Bilkul. Ashok ji, main abhi aati hu uske upar ki senior citizens kaise covered hai. Chalo, Mr. Parmar ne mera answer kar diya. Thank you so much, Mr. Mahesh Parmar ji. Chaliye. Now, agriculturist or any family, unhone clear cut likha hai. Agriculturist tabhi count honge agar aapka land Punjab mein hai. Right? Okay. Second point, senior citizen. Friends, senior citizen, abhi jaise Kunal ji ne question pucha tha, main usi pe jaati hu. Society exempt hai. सोसाइटी एज एन एम्प्लॉयर एग्जेम्प्ट नहीं है. क्यों सर? एम्प्लॉयर जब आपको रिस्पॉन्सिबल बनाया गया ना एज एन एम्प्लॉयर, उसका पर्पस एक ही था, हर छोटे एम्प्लॉयर के पास जाकर, हर पर्सन के पास जाकर कलेक्शन करना वॉज टफ, लाइक टीडीएस. दे गेव द ड्यूटी टू द एम्प्लॉयर, यू कलेक्ट. अब एम्प्लॉयर अपना, अगर वो सीनियर सिटीजन है उसको नहीं भरना अपना टैक्स. Mahesh ji, I'm coming on the circular also. Just wait for a while for me. Now, circular says, the circular pe main abhi aati hu, but the law says that the senior citizen himself is exempt. Right? But when he's an employer, he's not paying from his own pocket. He's paying on the behalf of the employees, deducting from their salaries. So he as an employer is not exempt. So if you are getting the notices as senior citizen, you are operational in a business, then your reply must be ki I am working, mera koi employee isse upar hai ki nahi hai. Ab main baat karungi circular. Mahesh ji, I know department is relying upon the circular of 17 July. They have issued the notices to senior citizens. सीनियर सिटीजन्स का अपना टैक्स नहीं बनेगा. और जो सर्कुलर है ना सर, उसने वहां रेफरेंस दिया है कि ये जो चार्ट मैं ले रहा हूं ना एग्जेम्पशन का, जिसमें 3 लाख का एग्जेम्पशन लिमिट सीनियर सिटीजन्स के लिए है या 5 लाख का एग्जेम्पशन लिमिट सीनियर सिटीजन्स के लिए है, वो उन्होंने ये कहा है कि वो चार्ट हमने इनकम टैक्स की साइड से निकाला है. आप क्वेश्चन पढ़िएगा उसका, वहां क्वेश्चन लिखा हुआ है कि व्हाट इज द एग्जेम्पशन लिमिट. सो दे सेड दिस चार्ट हैज बीन टेकन फ्रॉम दैट साइड. But the law himself is saying it is not a matter of confusion. It has been created in the sense, khud senior citizen covered nahi hai, but wo jab as an employer hai, to usko apne employees ka kaatna hai. Perfect, Manmohan Puri ji. Senior citizen as an employer is bound to pay employees PSDT. Right, chaliye. Ab Manmohan ji ke point se hi point dekhte hain. Ek baar bataiye, mera ek employee hai, right? Let's suppose Sunil is my employee. सुनील जी कहते हैं जी कि मैम मैं अपना टैक्स अपने आप पे कर दूंगा. ही हैज पेड,
राइट, उसकी कोई और इनकम भी थी, कोई अदर बिजनेस इनकम भी थी, ही हैज पेड. इज ही रिक्वायर्ड टू पे इट ट्वाइस? डू आई स्टिल रिक्वायर टू डिडक्ट इन पे इट? Perfect. No, you all are correct, but just highlighted the point. No double taxation, only one time taxation. Now, moving ahead. What about if a firm or a company has multiple branches of friends? Ye sabse zyada point aata hai schools ke case mein. Employee as a senior citizen, Varun ji, it will not apply. Employee as a senior citizen, it will not apply. He is exempt, right? Now, every branch of a firm or a company is a separate SSC. अब सर इसमें है क्या, प्रोसीजर क्या है? स्कूल्स हैं, जैसे स्कूल्स की मल्टीपल ब्रांचेस चलती हैं, सो हाउ वी डू, एक मेन प्राइमरी विंडो में आप मेन का क्रिएट कर दीजिए, आगे उसके सब यूजर क्रिएट हो जाते हैं. मेन प्लेस ऑफ बिजनेस के अकॉर्डिंग आपकी ज्यूरिसडिक्शन डिसाइड होती है, एंड आफ्टर दैट आप अपना जो प्रोसीजर है वो अंडर सब यूजर्स बन जाते हैं. हर एक DDO जो है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल हो जाता है. अपने अपने जो डिसबर्सिंग ऑफिसर होता है गवर्नमेंट स्कूल्स में, वो अपना अपना टैक्स जो है वो डिस्चार्ज कर सकता है, उनके अपने मोबाइल नंबर्स उसमें डल जाते हैं. तो स्कूल्स के केस में ये सबसे बड़ा इश्यू आता है, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में आता है, PWD में आता है. सो ऑल दैट केसेस सेपरेट ब्रांचेस आर क्रिएटेड, मेन लॉग इन, अंडर यू गेट सब यूजर्स, एंड द ज्यूरिसडिक्शनल ऑफिसर विल बी ऑफ द मेन प्लेस ऑफ बिजनेस. राइट, नाउ मूविंग अहेड. मैंने साथ में आपको एग्जाम्पल भी बता दिया है. मिस्टर पुरुषोत्तम जी पूछते हैं कि पार्टनरशिप फर्म एंड पार्टनर्स का एम्प्लॉय, सर पार्टनर्स रिसीविंग सैलरी फ्रॉम द फर्म आर नॉट द एम्प्लॉयज, क्लियर कट. सो पार्टनर्स के लिए फर्म का रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, पार्टनर्स को अपना टैक्स खुद ही डिस्चार्ज करना है, दैट इज टैक्सेबल अंडर द हेड PGBP एंड नॉट अंडर सैलरी. राइट, आई होप आई कुड मेक द पॉइंट क्लियर. नाउ नेक्स्ट पॉइंट इज time limits of registration in case of an employer. Sir, I think so I skipped a question, but wo jo kuch thoda sa mujhe dikha, that was ki maine during the year senior citizen ka status acquire kiya hai, to till the period you were not citizen, senior citizen, aapko utne period ka pay karna hai. Jab aap senior citizen ban gaye hain to uske baad aapko payment karne ki liability nahi hai, so you have to check it. Right, Vivek, two questions you want to take right now. Yeah, Vivek sir, question. Okay. मैम, जो जो पॉइंट्स रिलेटेड आ रहे हैं, किसी का छूट जाएगा तो दे कैन आस्क मी. पता क्या, जब तक मैं इनकी नहीं सुनूंगी ना, ये मेरी नहीं सुनेगी. तो इनका क्वेश्चन निकलता जाएगा तो ये बोलेंगे कि अभी तो ये तो मुझे पता ही है, ये तो मुझे पता ही है. सो इसलिए चलिए, विवेक जी, डेयरी बिजनेस इज नॉट एग्रीकल्चर, इट इज सेपरेट. राइट, चलिए नाउ नेक्स्ट, व्हाट इज द टाइम लिमिट? नाउ टाइम लिमिट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. क्यों? डिपार्टमेंट के कुछ पर्सन या डिपार्टमेंट का व्यू ये है कि अभी तक दे हैव अ राइट टू लेवी पेनल्टी. कुछ एक्सटेंशन आया था जून 2019 तक, विंडो लेट आई एटसेट्रा एटसेट्रा, बट अदरवाइज आपको जो 60 डेज, जब लॉ ओरिजिनल आया था तो उसके 60 डेज के अंदर अंदर, और नया काम शुरू करने के 30 डेज के अंदर अंदर फॉर एम्प्लॉयर एंड फॉर अदर पर्सन 30 डेज के अंदर अंदर आपको रजिस्ट्रेशन लेना जरूरी था. और अदर पर्सन में आप जैसे ही रजिस्ट्रेशन लेंगे, आपको साथ में ही अपना ईयरली टैक्स डिस्चार्ज करना है. सर ये तो कम रिक्वायरमेंट्स थी, अब आप जब नई विंडो पे जाएंगे, इट आस्क यू फॉर अ नंबर ऑफ थिंग्स. राइट, वी विल सी दैट इन अ विंडो. ये मैंने आपसे पहले ही डिस्कस कर लिया, कोई डबल टैक्सेशन नहीं है. एक बार एक पर्सन ने 2400 पे कर दिया, दैट्स ऑल. नाउ यहां लगा रहा है डिपार्टमेंट पेनल्टी, आई डोंट नो वेदर द ऑफिसर्स हैव जॉइंड और नॉट, बट 2% पर मंथ का इंटरेस्ट, 50 रुपीज पर डे. और आई मस्ट अप्रिशिएट दैट जलंधर ब्रांच इज हैज रियली हाईलाइटेड द मैटर एंड ब्रॉट इट टू द नॉलेज ऑफ द ऑफिसर्स, एंड दे हैव रिक्वेस्टेड देम टू बी लीनियंट एंड रिक्वेस्टेड द गवर्नमेंट थ्रू द रिप्रेजेंटेशन दैट दे मस्ट कम अप विद सम MNST स्कीम एंड सो ऑन, एंड अ चांस मस्ट बी गिवन टू द पर्संस कंसर्न्ड. स्पेशली when there was a lockdown period, a new law was imposed, forms were late, the dates were not prescribed. What is the date of payment? Sir, government departments ke case mein wo deduct kar rahe the, but TAN ki facility nahi thi, isliye wo jama nahi kara pa rahe the, jinke paas PAN nahi tha. So considering all these points and all these issues should be considered into mind.
Now, sir, likhi hui hai Mahesh ji, it is 50 rupees per day for registration and also failure to furnish the return is also rupees 50 per day penalty is there. Right? Now, yes, now the date has been prescribed. For the employers, it is PSDT 8 form hi hai, last day of the following month. It means January ka 28th February. फेब का 31st मार्च नेक्स्ट मंथ के आप इंप्लॉई का पैसा ज्यादा देर अपने पास नहीं रख सकते आपको अगले महीने के एंड तक उसको जमा कराना है बट फॉर एन एनरोल्ड पर्सन नो कितनी आदत पड़ गई है ना हमें मिस्टर परमार ये लेट फी की सब पेनल्टी है कोई दिक्कत नहीं है चलिए ड्यू डेट इज वन मंथ फ्रॉम द एंड ऑफ द मंथ ऑफ एनरोलमेंट इस चीज का ध्यान रखिएगा तो जितने मेरे चार्टर्ड अकाउंटेंट फ्रेंड्स हैं उनको सारे साल का टैक्स इकट्ठा डिपॉजिट कराना है राइट नाउ व्हाट आर द डिफरेंट सिचुएशंस ऑफ रजिस्ट्रेशन फ्रेंड्स इस जो टॉपिक है ये जो स्लाइड है इसका मेन पर्पस इतना ही है क्या आपकी सैलरी के हेड में इनकम होनी चाहिए पीजीबीपी की हेड में इनकम होनी चाहिए हो चाहे एक रुपया मे इट बी रुपी वन ओनली बट इफ यू हैव इनकम इन दैट पर्टिकुलर हेड प्लस सेकंड ट्विन कंडीशन टोटल इनकम एक्सीडिंग 250,000 आपको पीएसडीटी की रजिस्ट्रेशन करानी है अब पहले केस भी अगर मैं देखूं तो सैलरी 3 लाख है अच्छा जी एक और बात बताइए आई गॉट अ क्वेरी ऑल्सो कि 50,000 का स्टैंडर्ड डिडक्शन देना है बिल्कुल देना है क्योंकि वो टोटल इनकम तक पहुंचने का स्टेप है सो 50,000 का स्टैंडर्ड डिडक्शन के बाद ही कंसिडर होगा नाउ 3 लाख की पर्सन की इनकम थी 25,000 हाउस प्रॉपर्टी का लॉस था अदर सोर्सेस की इनकम थी जीटीआई बनी 285 एंड टोटल इनकम इज 2,05,000 नाउ यू ऑल नो लायबल The answer is no, not liable. Why not liable? Below 2,50,000. Twin conditions boli thi maine. Twin conditions. So, ek condition satisfy nahi hui. And that was that he is below 2,50,000. I have given the reason. Second, here the salary is only 1,80,000. The GTI is also 3 lakhs. Deduction is 20,000. Now 280. Liable, yes or no? Yes, liable. चलो अगले का आंसर भी दिख गया Yes, liable. Why liable? Overall income exceeding plus salary income is also there. Second, both the conditions satisfied. Third case. Now this person is having PGBP income, but his total income is below 2,50,000. No registration required as total income is below 2,50,000. सीधी सी बात दोनों कंडीशन फुलफिल करोगे तो ही रजिस्ट्रेशन करानी है अगले पर्सन की ना पीजीबीपी की इनकम है ना ही उसके पुरुषोत्तम सर यू आर राइट इनकम टैक्स पे ही होना चाहिए बट दे हैव क्लियरली डिफाइंड एग्जेम्पशन लिमिट सो इनकम टैक्स पे में भी जो पर्सन को रिबेट मिल रही है ही इज नॉट सेइंग यू मस्ट हैव पेड इनकम टैक्स ही इज सेइंग यू आर इनकम टैक्स असेसी Yes, you are an income tax assessee. You are having a rebate, but the benefit of rebate is not available under PSDT. Now, 1,80,000 house property. No PGBP income, no salary income. May it be the amount of capital gains and house property. Not applicable. Not applicable. Mahesh sir, kis pe likha applicable? Mujhe samajh nahi aaya. Right, so it is not applicable. Karan. ना सैलरी इनकम थी ना पीजीबीपी इनकम थी चाहे टोटल इनकम 2.5 लाख से ज्यादा थी बट स्टिल इट विल बी नॉट एप्लीकेबल नेक्स्ट केस स्टडी आंसर पहले आ गया सैलरी ग्रेटर देन 2,50,000 बट इनकम इज लेस देन 2.5 लाख अब देखिए सर दिस द जीटीआई इज 3 लाख डिडक्शन 2,60,000 एप्लीकेबल यस इट इज एप्लीकेबल इनकम एक्सीड कर रही PGBP और सैलरी के हेड में बस इनकम होनी चाहिए दैट्स ऑल अब लास्ट केस देखिए PGBP में इनकम है सिर्फ 50,000 की ओनली 50,000 बट अदर सोर्सेस 3 लाख एप्लीकेबल यस बिकॉज द टोटल इनकम ऑल्सो एक्सीडेड एंड PGBP इज ऑल्सो देयर सो ट्विन कंडीशन सेटिस्फाइड इट इज एप्लीकेबल नाउ व्हाट अबाउट द रिटर्न्स फ्रेंड्स एनुअल रिटर्न का ही मेंशन है
कोई अदर पीरियोडिकल रिटर्न्स का इसमें मेंशन्ड नहीं है, एंड जो रिटर्न जानी है वो ईयर एंड होने के 30th अप्रैल तक जानी है. मेड बी एन एम्प्लॉयर, एंड दिस इज एन अमेंडमेंट, मेड बी एन एम्प्लॉयर और मे इट बी एन एनरोल्ड पर्सन, इट इज 30th डे ऑफ द फॉलोइंग फाइनेंशियल ईयर. और यहाँ पे गवर्नमेंट को पावर दे दी गई है कि वो चाहे तो लास्ट डेट ऑफ फाइलिंग ऑफ रिटर्न एक्सटेंड कर सकते हैं. चलिए नाउ व्हाट अबाउट द लाइबिलिटीज, अमेंडमेंट ऑफ सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन, जी आप करा सकते हैं, बट फिर से यहाँ पे टाइम पीरियड प्रिस्क्राइब नहीं किया. आपने आपकी लाइबिलिटी सीज हो गई है, आपने अब काम करना बंद कर दिया है, यू मस्ट इंटीमेट टू द ऑफिसर विद इन अ पीरियड ऑफ 30 डेज. आप रजिस्ट्रेशन कैंसिल कराना चाहते हैं, आप करा सकते हैं, यू मस्ट इंटीमेट टू द ऑफिसर कंसर्न दैट आई वांट टू गेट द रजिस्ट्रेशन कैंसिल, एंड यू आर सपोज टू एग्जिबिट योर सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन लाइक इन GST एट द प्लेस ऑफ बिजनेस ऑन सम कंस्पिशियस प्लेस, राइट. चलिए नाउ This is what the site is. जब हम इस साइट पे जाते हैं एंड वी क्लिक ऑन द पॉइंट रजिस्टर, इन दैट केस इट विल टेक यू, व्हेन यू विल प्रेस द रजिस्टर इट विल टेक यू टू द जस्ट अ मिनट लेट मी वेट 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 जस्ट गिव मी अ मिनट. I think so. I have taken. Right. I have not deleted those slides. So sorry. चलिए now if I talk about the पहले हम technical glitches कर लेते हैं, उसके बाद हम जाएंगे. Sir, पहले technical glitch था कि जो registration कई government departments ऐसे थे जिनके पास TAN था, PAN नहीं था. So now they have provided with the option of PAN oblique TAN. They have overcome this difficulty. आपकी तरह वही इशू है कि भाई गवर्नमेंट को कंसिडर करना चाहिए 5 लाख के इनकम ग्रुप तक, क्योंकि वो लोग इनकम टैक्स पे नहीं कर रहे बट दे आर सपोज टू पे PSDT. गुणदीप जी इतना बड़ा सा क्वेश्चन है, थोड़ी देर बाद देखते हैं, राइट मैम. आप प्लीज गुणदीप जी का क्वेश्चन नोट कर लीजिएगा, वी विल सी इट आफ्टरवर्ड्स. नाउ अगर हम लास्ट, आप में से कई लोगों को प्रॉब्लम है सर एक पैन एक ही बार रजिस्टर्ड होता है, तो अगर आप एज एन एम्प्लॉयर भी हैं और अपना टैक्स भी जमा कराना चाहते हैं, लेट्स टेक द एग्जांपल ऑफ योर ऑफिस. आप खुद हैं, आपने आगे 2 एम्प्लॉयज भी हैं जो 2.5 लाख से ऊपर हैं. अब आपकी एज एन एम्प्लॉयर रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सो व्हाट यू आर रिक्वायर्ड टू डू, आप अपने आप को एज एन एम्प्लॉयर रजिस्टर करा लीजिए और जितने आपके स्टाफ मेंबर है प्लस 1 करके उसको डिपॉजिट करा सकते हैं, राइट. सो दीज आर द टेक्निकल. अगर किसी से उल्टा हो गया है, आई नो दिस क्वेश्चन इज गोइंग टू कम, अगर किसी से उल्टा हो गया है सर वहां पे एक ऑप्शन जरूर है, मैं अभी आपको ऑप्शन दिखाऊंगी भी अपडेट करने की, बट आई पर्सनली हैव नॉट चेक दैट ऑप्शन सर. हिम्मत ही नहीं हुई किसी क्लाइंट का वो बदल के देख लूं आज, टू बी वेरी फ्रैंक. जिसका बदल दिया वो मेरे पीछे आ जाएगा, जी आपने मेरा कैसे बदल दिया. सो मेरी रजिस्ट्रेशन ठीक हुई हुई है, बट देर इज एन ऑप्शन ऑफ अपडेटिंग, यू कैन चेक दैट ऑप्शन और अदरवाइज यू कैन राइट टू योर ऑफिसर कंसर्न कि वी आर फेसिंग दिस डिफिकल्टी एंड काइंडली लुक इन टू द मैटर, राइट. अभी मैं वैसे आपको वो ऑप्शन भी, आई विल शो दैट ऑप्शन टू यू. नाउ दिस इज वेयर द साइट टेक्स अस, दिस इज द मेन साइट PSDT. Now, in this case, एक तो ये हेल्पलाइन नंबर्स हैं, ऑपरेशनल हैं, आप ऑफिसर को कॉन्टेक्ट कर सकते हो, इनसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हो. एंड वेन यू प्रेस दिस बटन रजिस्टर, इट विल टेक यू टू इन्वेस्ट पंजाब साइट. सिग्नेचर देखिए जरा, इन्वेस्ट पंजाब साइट. ऑन इन्वेस्ट पंजाब साइट यू गेट दिस मेल आईडी लिंक फ्रॉम वेयर यू कैन क्लिक हियर एंड you will get the OTP or wo verify ho jayega, then you can log in and here you have to go with CAF. Add new project is a common application form, CAF is nothing, common application form is there where you can fill the details. Sir, इसमें जब आप किसी कंपनी को रजिस्टर कर रहे हैं तो आप उसके डायरेक्टर का आधार नंबर, डायरेक्टर की सारी चीजें डालेंगे फर्स्ट विंडो में. पार्टनरशिप फर्म को कर रहे हैं तो किसी पार्टनर का डाल सकते हैं, किसी ऑथराइज सिग्नेटरी का डाल सकते हैं. ये आपको ऑप्शन देता है, ये देखिए प्रेसिडेंट, पार्टनर, प्रोप्राइटर, जर्नल मैनेजर एंड सो ऑन, बहुत सारी ऑप्शन है, ऑथराइज सिग्नेटरी, चेयरमैन. तो उस केस में आप उसका आधार और पैन, क्योंकि कंपनी का आधार नहीं होता है, आप उस पर्सन का आधार और पैन डालेंगे. उसके बाद
उसके बाद आप आगे जाके जब आप कंपनी की डिटेल्स डालते हैं सो देयर यू कैन पुट अप द डिटेल्स ऑफ द कंपनी. कंपनी की डिटेल्स आपसे सेपरेट मांगता है. कंपनी का पैन आपको डालना पड़ेगा व्हेन यू आर एज एन ऑथराइज्ड सिग्नेटरी. सो हियर इट इज सर. ये देखिए अपडेट एप्लीकेंट. सो यू कैन अपडेट द डिटेल्स बट दैट नीड सर. मैंने अपडेट करके क्लिक करके चेंज करने की कोशिश की थी फॉर दिस एसएससी ऑफ माइन ये जिसको हमने काफी देर पहले रजिस्टर कराया था. इट वॉज अलोइंग मी बट आई हैव नॉट प्रेस द सबमिट बटन. जो करेगा वो मुझे बता दीजिएगा प्लीज. राइट मनीष जी रिफंड मांग रहे हैं. मनीष जी मेरे केस में डिपार्टमेंट ने रिफंड खड़ा किया हुआ है. सो यू कैन आस्क फॉर देयर इज अ प्रोविजन ऑफ रिफंड अंडर पीएसडीटी एक्ट. सो दैट यू प्रोविजन है सर. मैं ये कहूंगी प्रोविजन है. राइट चलिए अगर रजिस्ट्रेशन की पीजीबीपी इनकम बिलो सर टोटल इनकम देखिए 2.5 लाख के लिमिट के लिए पीजीबीपी इनकम नहीं देखनी है. पीजीबीपी 1 रुपया भी हो 10,000 भी हो. मैंने एग्जाम्पल भी डाली थी विवेक जी. बट अगर टोटल इनकम एक्सीड कर गई तो आप कैप्चर हो जाओगे. नाउ अगर मैं नेक्स्ट की बात करूं चलान की. सो फ्रेंड्स दिस इज द विंडो. आपने वही यूजर आईडी पासवर्ड यहाँ यूज करना है. क्रिएट चलान. अभी अभी पे किया है मैंने एक चलान. आराम से स्मूथली ऑनलाइन एसबीआई की साइट से पे हो रहा है. आप इस चलान को चलान हिस्ट्री में चेक भी कर सकते हैं. एंड सर इसका लॉग इन ईयर वाइज होता है. आप जब विंडो पे जाएंगे इट विल आस्क यू ईयर वाइज कि किस साल का लॉग इन करना है. This is the ये अभी अभी जो चलान मैंने पे किया रोहित जी का that is there in front of you. So this way you got the payment of 2400 done. Right? अगर आपने कोई अदर चलान पे किया है आप यहाँ पे चूज फाइल करके उसकी ओरिजिनल रिसीट लगा सकते हैं. फ्रेंड्स अगर ये ओरिजिनल रिसीट किसी से गलत लग गई है. अगर ये ओरिजिनल रिसीट कुणाल जी एप्लीकेबल. Kunalji has raised a very valid point and I would like to discuss after discussing this window. Friends, original receipt आपको चूज करनी है चूज फाइल में जाकर. एंड यू कैन अगर आपसे ये गलत हो गई है तो आप इसको एडिट भी कर सकते हैं. उसका प्रोसीजर मैंने FAQ में लिखा हुआ है. सो ये मेरी रिटर्न है और आई वॉज सरप्राइज दैट आई रियली फाइल्ड इट ऑन टाइम एट दैट टाइम 30th 4 2019. मुझे याद भी नहीं था बट आज देखा तो याद आया. अच्छा मैंने फाइल की हुई थी. सो 30th 4 2019 को आप इसको कर सकते हैं. मैडम इट डजंट टेक मच टाइम. यू गेट दैट अप्रूवल. अप्रूवल साथ ही आ जाता है. ऑनलाइन आ रहा हाँ. इट इज अ रियल टाइम बेसिस. यस यस. एंड इट इज डिस्प्लेड ऑन द साइट ऑल्सो डिम्पल मैम दैट इट इज रियल टाइम बेसिस. बड़ा बड़ा लिख के उन्होंने साइट के स्टार्टिंग में ही लगाया. 25,000 एप्लीकेशन है आई थी प्रोसेस हो गई रियल टाइम बेसिस पे. Right? So in this way you can submit your return and this way you get your acknowledgement of the return also. Friends, this is the window. ये देखिए अब ये कंपनी का विंडो है जिसमें आपका पर मंथ आप जो चलान. माई चलान वॉज अ सिंगल चलान ऑफ 2280 rupees. बट इन केस ऑफ एम्प्लॉयर यू गेट द मंथली पेमेंट ऑफ द चलान. और वैसे इसके नीचे मैंने विंडो नहीं डाली है. Whosoever asked the question कि रिफंड मिलता है. Yes. इस केस में देखिए लाइबिलिटी थी 13,600 बट चलान जमा हुआ 64,000 का. लेट सपोज सो इट वॉज गिविंग अ रिफंड. नीचे इसके नीचे विंडो थी. आई डिडंट पुट इट बट आपको नीचे वो रिफंड कैलकुलेट करके देता है. सो फ्रॉम माई साइड दिस थिंग इज ओवर. बट जस्ट अ मिनट मैम कैन आई शेयर द FAQs फॉर अ मिनट. या श्योर श्योर. ओके Meanwhile, ma'am, you can please put it in a pen drive. And how will you? I'm on another network. Meanwhile, Sonia, ma'am, you can proceed with it. Yeah, ma'am, we can take the questions which are left. I think that will be the better. Sure, and I think so. You are going to reply all those questions. Wait together, ma'am. No problem. I know I'm having expert like you with us. Ma'am, firstly, Kunal sir asked about the society. Society, you said ki as a profit, if they are filing return under income other sources, then no. But the sir question is, what if society as an employer? So I think need to be registration. Ma'am, ek point mujhe Kunal ji ke question se yaad aaya. Kunal ji ne abhi pucha tha, what about the loss? Income covers the loss. Even if you have PGBP loss, but your entire income is exceeding 2,50,000, you will be liable.
Ma'am, secondly, if we read this section, charging or levy section, I think section 4, the firstly thing is, it is levied on every person who is doing a trade or a business. And absolutely. Secondly, they are saying ki it will be levied when there will be the limit exceed 250 and that will be the total income. So in this case, he is doing a business. It hardly matter whether there is a profit or a loss in that. So I think 100% that person will be covered. Absolutely, ma'am. Absolutely. Yeah, yeah. Same thing. And Sahil sir asked, what about the LLP? Because they haven't mentioned in the definition of a person LLP. So I think they will be covered. Still, according to me, it will be covered. Although it's not specifically mentioned, partnership will get that covered. So department will try to cover it. Okay. And then Vivek sir, question is, if agriculturist also doing dairy business? That I have replied, that dairy business is not agriculture. And employee senior, that question already taken up. One is Gundeep sir, as self-employed liability to pay is annual and SM first start profession say in the middle of the year, he will have to pay full rupee 24 or proportionate period as Talan calculate for 1 year full. Sorry, ma'am, I could not get the question. I think she might be want to ask ki if the Gundeep ji, your question is ki if you started the business in between the year, and you want to pay the proportionate tax, okay. Then that. The answer will be proportionately. For the proportionate period is required to pay. Exactly. Let me share the FAQs, because kuch logo ke kaafi jo issues hai, doubts, that will get covered in the FAQs also. Can you see the FAQs? Friends, I have kept the FAQs in the form of PDF, this Word file only, not PPT. Just a minute. There is one question, as in section 4, na charging section, there is a proviso where they have written for the enrolled person. Okay, for the enrolled one, they can give the proportionate pay. They can pay the proportionately for when there is a temporarily. They have used the word temporarily decrease in the, they are not able to do the business for temporarily purpose. Temporarily means corona also, we can say this. Or down. No, ma'am. It according to me refers to suspension of the business. Ki kuch der ke liye temporarily close means the suspension of the business, and you have to intimate the department as to the suspension of the business. Ki the work is not being carried on. So that will be covered downfall. It means the 3-4 months when there is a totally lockdown, they haven't done work, that will not be covered over here. That we can ask for, that there was a restriction by the government. So that we must have... That we can ask to the department also, no issues. Ji. Done. Now, ma'am, if I talk about the queries, just 5 more minutes I will take for...